आइए जानें कि अंतरिक्ष से सूर्य और विभिन्न ग्रहों की आवाज सुनना कैसा होता है। नंबर 1, सूरज की आवाज। हेलो फ्रेंड्स, आई एम प्रोफेसर शंकु फ्रॉम इंडिया। मैं आपसे अनुरोध करता हूं कि कृपया मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। नंबर 2, बुध। नंबर 3, शुक्र। नंबर 4, पृथ्वी। अंतरिक्ष से हमारी पृथ्वी ऐसी ही सुनाई देती है, और जब धरती पर बिजली गिरती है तो आवाज फिर ऐसी ही होती है। नंबर 5, मंगल। नंबर 6, बृहस्पति। हमारे सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह। इसकी ध्वनि सुनने में बिल्कुल वैसी ही लगती है। नंबर 7, शनि।